हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। यदि आपको सर्दी बार बार में परेशान कर रही है, आपको बार बार में सर्दी लगती है, तो आप सर्दी में एक जो है काढ़ा या फिर ऐसे ही उसको ले लें और वह पिएं। तो वह क्या है, आप तुलसी के पत्ते जो हमारी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं और हमारे को बुखार वगैरह से दूर रखते हैं। दूसरा काली मिर्च, वह भी हमारे को ये कफ वगैरह से दूर रखती है। तो काली मिर्च उसमें डालें और उसमें थोड़ी सी अदरक डाल दें और थोड़ी सी उसमें दालचीनी डाल दें। अब यह काढ़ा क्या हुआ, यह हमारी सर्दी से हमारे को हमेशा के लिए रक्षा करेगा। और यदि आप इनको ऐसे ही पेस्ट बनाते थे, ऐसे ही यदि पाउडर बना के रखते हैं, तो आप इसको शहद के साथ छोटे बच्चे को भी दे सकते हैं। थोड़ा थोड़ा तो आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं और शहद के साथ इसको खाएं। और शहद या फिर गुड़ के साथ भी काढ़ा बनाते हैं तो गुड़ डालें, और सूखा खाते हैं तो आप शहद के साथ इसको ऐसे ही चाट लें तो लेह जैसा ये बन जाएगा। तो उसको ये आधी चम्मच ये लें और 1 चम्मच शहद में मिक्स करके उसको खा लें। तो ये कफ़ की जो बीमारियां हैं, एक तो शहद होता है, वह कफनाशक होता है। दूसरा काली मिर्च कफनाशक है। तीसरा है अदरक, सौंठ, यानी कि वह भी कफनाशक है। या तो आप अदरक लें या सौंठ लें। तीसरा है तुलसी के पत्ते, वह भी कफनाशक है और इम्यूनिटी बढ़ाता है, इन्फेक्शन से दूर रखता है। और दालचीनी है, वह भी आपको बुखार वगैरह बीपी से अच्छा रखेगा। तो ये सब चीज़ मिला के आपको कभी सर्दी नहीं होने देंगी। जब भी आपको सर्दी थोड़ी लगे तो आप ये प्रयोग करके देखें, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और गर्म चीज़ें खाएं, अपना ध्यान रखें, ठंडी चीज़ों का प्रयोग ना करें, क्योंकि ठंडी चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो हम खुद को बीमार करने का तैयार कर रहे हैं। तो वह ध्यान रखें। अगर खा भी लेते हैं तो उसी वक्त आप ये थोड़ा काढ़ा ले लें तो आप एकदम ठीक रहेंगे। थैंक यू वेरी मच।